आप सभी दोस्तों को नमस्कार। मैं बाइकर जोन होस्ट प्रदीप कुमार। दोस्तों आज हमारे पास एक्टिवा 125 है। तो इसके अंदर क्या दिक्कत आ रही है मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे इसके अंदर चाबी ऑन करते हैं और इसको स्टार्ट करते हैं, तो दोस्तों ऐसे स्टार्ट करते हैं तो इसे क्या हो रहा है, जब पूरी रेस लेते हैं इसे गियर बक्से से आवाज़ आ रही है दोस्तों। तो हम दोस्तों इसके लिए गियर बक्से के लिए जो इसका एक मोटा ऑयल आता है तो वो डालने वाले हैं। गियर बक्से की सारी आवाज़ ये बंद कर देगा। जो मोटा ऑयल होता है गियर बक्से का ऑयल, तो इसके अंदर जो है नॉर्मल ऑयल डाल देते हैं बंदे, तो उसकी वजह से आवाज़ आनी शुरू कर जाती है। और हम ये मोटा वाला ऑयल डालेंगे जो गियर बक्से के लिए बनाए, तो इसको हम चेंज करके दिखाने वाले हैं किस तरह आप चेंज कर सकते हैं वो घर पर बड़ी आसानी से, बिना टेंशन के। आपको ज़्यादा चीज़ की ज़रूरत नहीं है। आपको दो चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी। एक तो 12 की आपको टी की ज़रूरत पड़ेगी, और आपको एक ऐसी चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी जो आप ऑयल इसके अंदर डाल पाओ गियर बक्से के अंदर। तो मैं दिखा देता हूँ मेरे पास क्या क्या यूज़ है, किस तरीके से मैं इसके अंदर गियर ऑयल चेंज करता हूँ। तो हमारे साथ वीडियो में बने रहिए। तो जैसा कि दोस्तों ये दो नट होते हैं, और ये एक ऑयल डालने का होता है, एक ऑयल निकालने का होता है। तो जैसे कि मैं दिखा देता हूँ आपको किस तरह चेक करना है। आपको ये वाला ऊपर वाला नट खोलना है। अगर इसके अंदर दोस्तों ऑयल नहीं आ रहा तो ऑयल आपका कम हो चुका है। ये देखिए जिस तरीके से बिल्कुल बंद हो चुका है। इसके अंदर तेज़ से ऑयल आता है। तो अब इसको हम निकाल लेते हैं, और ऑयल बहुत काला भी हो गया है, जबकि इसका ऑयल गियर बक्से का ऑयल जल्दी काला नहीं होता है, और गियर बक्से का ऑयल एकदम साफ़ रहता है। अगर आप 3-4 सर्विस 1 साल बाद भी देखें तो गियर बक्से का ऑयल बिल्कुल साफ़ रहता है। देखिए पहले हम इनको ऑयल को निकाल लेते हैं दोनों को, और उसके बाद मैं आपको डालने का तरीका दिखाता हूँ किस तरह डलेगा। ये देखिए ये कितना काला ऑयल हो गया है। इसके वजह से दोस्तों इसके ऑयल में गंद आ जाता है। ऑयल में गंद आने के कारण जो है गियर बक्से इसका आवाज़ करने लग जाता है। तो मैं इसको निकाल देते हैं बड़ी आसानी से। तो जब तक हम गियर बक्से का ऑयल निकालते हैं तब तक हमारे साथ बने रहिए। जैसा कि दोस्तों हमने इनका ऑयल निकाल लिया है, गियर बक्से का पूरा ऑयल निकाल लिया। तो दोस्तों अब क्या करना है, आपको गाड़ी को लिटाना पड़ेगा ऑयल डालने के लिए। बाकी अगर आप कैस्ट्रोल का डालते हो तो कैस्ट्रोल में लिटाना नहीं पड़ता है, कि उसके अंदर कुप्पी आती है, और कुप्पी को हल्का सा काट के इसमें बड़ी आसानी से डलता है। लेकिन आप मोटा ऑयल डाल रहे हैं, कुछ अलग ऑयल डाल रहे हैं, तो दोस्तों इसलिए आपको गाड़ी को लिटाना पड़ेगा। तो दोस्तों ये देखिए हमारे पास ये आता है, एक इंजेक्शन आता है ये वाला। और इसमें क्या होता है दोस्तों, ट्यूबलेस टायर में ल्यूब डालने का काम आता है। जैसे ये ट्यूबलेस टायर है, इसके अंदर जो ल्यूब डलता है ये इसलिए काम आता है। इसके अंदर ट्यूबलेस टायर के अंदर ल्यूब डालते हैं इससे, और ये उसके साथ ही फ्री मिलता है। तो दोस्तों अब इसका हम यूज़ करने वाला है। इस देखिए लिखा हुआ है 60 ml का है दोस्तों। इसके अंदर 120 ml डालेगा, जैसा कि इसमें लिखा भी हुआ है 0.12 लीटर। दोस्तों 0.12 लीटर का मतलब है 120 ml ऑयल। तो दोस्तों इसके अंदर हम इसको नाप के, जैसे 60 इसके अंदर दे रखा है, तो 60 करके 2 बार डाल देंगे। और इसके अंदर देखिए आप किस तरह हम डालते हैं ऑयल। दोस्तों जैसा कि हमारे पास ये है, और इसको हम निप्पल इस पर रख लेते हैं। जैसे कि देखिए 60 ml पूरा आ गया। अब इसको क्या करना है, हमें इस तरीके से इसको लगाना है। तो जैसा कि दोस्तों गियर ऑयल डल चुका है। ऑयल डलने के बाद इसका नट टाइट कर देते हैं। ये काफ़ी मोटा ऑयल होता है दोस्तों, इसका पकड़ कम आती है, तो इसलिए थोड़ा बहुत गिर भी गया है। और हम इसको नटों को टाइट कर देते हैं दोनों को, और नट को टाइट करने के बाद गाड़ी उठा लेते हैं।
दोस्तों इसके अंदर ऑयल डल गया है, जो आवाज़ जो है बिल्कुल ख़त्म हो गई होगी। दोस्तों ये वीडियो मैं ऐसी वीडियो लाता रहता है, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके बताएं वीडियो कैसी लगी। धन्यवाद दोस्तों।